हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है राजा खान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल राजा गेम। तो आज मैं यहाँ पे mp40 और शॉटगन का कंपैरिजन करने वाला हूँ कि कौन बेस्ट है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए। तो हम यहाँ पे शॉटगन और mp40 का कंपैरिजन करने वाले। तो हम पहले आ जाते हैं शॉटगन पे। तो शॉटगन का वीडियो क्लिप जो चल रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पे। शॉटगन भाई बहुत ही ओपी गन है, ठीक गन है, लेकिन अगर आपको हेडशॉट मारना आता है तब ये बहुत ही ओपी गन है। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? खराब होने का तो रीज़न नंबर 1 ये है कि 2 गोली रहता है। अगर आप मारोगे तो अगर मतलब डैमेज भी पड़ा 2 गोली में आजकल बंदा नहीं मरता है तो आप मर जाओगे। रीज़न नंबर 2 कि 2 गोली में बंदा नहीं मरता है तो आपको वो डायरेक्ट मार देगा। अगर mp40 कोई भी गन रहेगा तो वो आपको शॉटगन से डायरेक्ट मार देगा। अगर आपको हेडशॉट मारना आता है तो आपको वो नहीं मारेगा, क्योंकि आप एक ही गोली में मार सकते हो आप, लेकिन ऐसे वो 4 गोली में मरेगा, 4 गोली के नीचे नहीं मरेगा वो। क्योंकि आप शॉटगन मतलब कि आप शॉटगन का बहुत बार 2-3 बार अपडेट करके शॉटगन का डैमेज उमेज सब कम कर दिया, इसीलिए शॉटगन अब उतना अच्छा नहीं है पहले जैसा। लेकिन पहले जैसा क्या बवाल भाई शॉटगन था, 1-2 गोली के अंदर बंदा मर जाता था। हम लोग को मारने तीसरा गोली यूज़ ही नहीं करना पड़ता था, 2 गोली के अंदर बंदा मर जाता था। डिसएडवांटेज तो मैंने अब इसका बता दिया, अब इसका बताता हूँ। एडवांटेज ये है कि आप इससे 1 टैप जल्दी मार सकते हैं, 1 टैप अच्छा लगेगा। 2 गोली में तो अब नहीं मारता है ये, लेकिन 4 गोली में आप बंदा को मार सकते हैं आप। अब इसको यूज़ नहीं कर सकते आप, क्योंकि कर सकते करने वाला तो करता है। अगर आपके पास स्किन है तो आप यूज़ कर सकते हैं, वरना आप इसे नहीं यूज़ कर सकते। अगर आपको 1 टैप मारना आता है तो आपके लिए सबसे बेस्ट गन होगा, वरना ये बेकार है, आपके लिए बेकार है। तो आपको मैंने शॉटगन के बारे में बता दिया, पूरी फुल डिटेल बता दिया कि कैसा है, कैसा लगता है, कैसा ये होता है। तो इसी देख सकते हैं, आप खुद देख सकते हैं वीडियो क्लिप द्वारा मैं मार रहा हूँ कैसे कैसे। 2 गोली के अंदर अब नहीं मारता भाई, 2 गोली के अंदर नहीं, कम से कम 4 बुलेट कर दो। अगर रैंक गेम में तो आपको मालूम है कि चांस नहीं देता, मौका नहीं देता है, इसीलिए आप और हम शॉटगन छोड़ के आप बहुत सारे गन आ गए हैं यहाँ पे गेम में। आप कोई भी गन ले सकते हो, जैसे MG7 हो गया, M10 हो गया, ये सब भी तो मस्त है। शॉटगन हम क्यों लें, और सब भी गन ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास स्किन है तो ये गन पहले ही जैसा ओपी है, सब कुछ प्लस हो जाता। पैरेट स्किन है तो और मस्त है भाई, सब ओपी। अगर शॉटगन है तो ये ओपी, शॉटगन का स्किन है तो मस्त रहेगा, वरना इसका डैमेज उमेज के हिसाब से तो मैं तो इसको नहीं बोलने वाला हूँ। अच्छा, तो ये वीडियो क्लिप द्वारा आप खुद देख सकते हैं मैं कैसे मार रहा हूँ। तब यहाँ पे हम बात करते हैं mp40 की। तो mp40 में आप देख सकते हैं, आपके पास स्किन रहे या ना रहे, mp40 बेस्ट था और बेस्ट रहेगा। और अभी ग्रेना वाला mp40 और बेस्ट कर दिया, क्योंकि आप इसका सब कुछ रेंज मस्त है, एक्यूरेसी मस्त है, सब कुछ मस्त है। लेकिन इसको भी आपको मारने के लिए आपको हेडशॉट मारना आना चाहिए। लेकिन आप बॉडी भी आप इसे मार सकते हो। फुल स्प्रे अगर कोई बंदा पे कर दोगे 30 का 30 फुल स्प्रे तो वो मर जाएगा। लेकिन आपको हेडशॉट मारना आना ही आना चाहिए, तभी आप उसे मार सकते हैं। आप ऐसे भी बॉडी भी मार सकते हैं। शॉटगन से तो बेस्ट है भाई, mp40 तो बेस्ट है, ओपी है शॉटगन से, बहुत मस्त है mp40। डैमेज भी मस्त है, सब कुछ मस्त है। 25-25 50 बिना स्किन का भी आप बहुत ही ओपी mp40 चला सकते हैं, इतना मस्त mp40 है। mp40 गन आप बहुत ही मस्त हो गया, SMG सब गन मस्त हो गया है इसका। सबसे पहले मैं यहाँ पे एडवांटेज बताने वाला हूँ। एडवांटेज ये है कि फर्स्ट एडवांटेज कि ये है कि आपका सबसे पहले बुलेट 28 बुलेट रहेगा। दूसरा एडवांटेज ये है कि मतलब कि आप mp40 से हेड शॉट बहुत जल्दी मार सकते हैं, बहुत जल्दी। थोड़ा सा आप अगर ड्रैग करिएगा तो तुरंत mp40 हेड उठा लेगा तुरंत। आपको थोड़ा सा, अब एडवांटेज नंबर 3, आपको थोड़ा सा बस मिड रेंज में आपको मारना, ना ज़्यादा दूर ना ज़्यादा पास। देख सकते हैं आप मैं किस तरह से मार रहा हूँ उसको, उस बंदे को मैंने कैसे मारा आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा मिड रेंज पे मारा तो वो बंदे को हेडशॉट लग गया और बंदा ख़त्म। देख सकते हैं आप वीडियो क्लिप द्वारा। ये वीडियो क्लिप में आप देखें, मैं यहाँ पे जा रहा हूँ बंदे को मारने। mp40 से बहुत ही मस्त ओपी हेडशॉट लगता है। मैं देखो यहाँ पे मैं कैसे मारूंगा बंदे को, एकदम उड़ के, एकदम डेंजर हेडशॉट। देखो आप देख सकते हो, उसके पास शॉटगन था लेकिन उसको मैंने मौका ही नहीं दिया मारने का। देख सकते हैं आप 2 गोली मारा, देखो 2 गोली में मेरा इतना HP ख़त्म हुआ। लेकिन आप 2 गोली में इतना HP ख़त्म हुआ। अगर mp40 अगर वो बंदा mp40 लेकर आता तो वो मुझे मार सकता था, लेकिन नहीं, वो शॉटगन लेकर था। इसीलिए मैं शॉटगन अब नहीं चलाता। और आपको भी बता रहा हूँ कि आप शॉटगन, अगर आपके पास स्किन नहीं है तो आप मत चलाओ, शॉटगन बेकार है। अगर आपको हेडशॉट मारना आता है तो आप चला सकते हो, मेरे को तो आता है, मैं
चला सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं चलाता क्योंकि मैं MP40 चलाता हूँ, क्योंकि MP40 मेरे को बहुत ही पसंद है। मैं जब फ्री फायर स्टार्ट किया तब से मुझे पसंद है MP40, इसीलिए मैं MP40 चलाता हूँ। बाकी आपका जो रीज़न है, अब इसका MP40 का मैं डिसएडवांटेज बताता हूँ। पहला डिसएडवांटेज ये है कि कि अगर आपके पास अगर आपको अगर MP40 अगर मतलब कि अगर रैंक में आप यूज़ कर रहे हो, अगर आप पूरा सामने से अगर मारोगे, एकदम पूरा सट के एकदम मारोगे, तो मतलब बंदा पे बुलेट कम लगेगा। और इस दूसरा एडवांटेज ये है कि डिसएडवांटेज ये है कि आपका गोली पूरा छितरा जाएगा। मतलब कि अगर बंदा को अगर मारोगे तो गोली पूरा बॉडी अच्छा से बंदा पे नहीं लगेगा। देख सकते वीडियो क्लिप द्वारा। मैं अगर ड्रैग मुझे आपको मारना आता है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप इधर गोली इसका छितरा जाएगा। लेकिन ये MP40 जो सबसे बेस्ट गन है ऑल फ्री फायर गन से, एकदम ओपी गन है, एकदम खतरनाक चलता है। एकदम डिसएडवांटेज एक ही दो है, लेकिन ओपी गन है। आप देख सकते हैं मैं थोड़ा सा मिड रेंज पे मार रहा हूँ, तुरंत हेडशॉट लग रहा है। थोड़ा सा मिड रेंज पे मार रहा हूँ, तुरंत हेडशॉट लग रहा है। और मैं बॉडी भी बंदा को मार रहा हूँ, 18-20 का डैमेज देके मैं मार रहा हूँ। इसीलिए MP40 सबसे ओपी गन है फ्री फायर का। और मैं आप लोग को भी बताना चाहता हूँ कि MP40 गन चलाइए और कोई गन नहीं चलाए। MP40 शॉर्ट गन तो आप भूल से भी मत चलिए। अगर आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके, तो अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी क्या कर रहे हो भाई, सब्सक्राइब करो यार, भाई का चैनल को सपोर्ट करो भाई। तो भाई वीडियो बस इतना ही। तो मैं यहाँ पे MP40 का कुछ क्लिप दिखाने वाला हूँ आपको, तो देखिए और इन्जॉय कीजिए। खत्म, बाय बाय।